इससे पहले वीडियो शुरू मैं एक थोड़े सीरियस मुद्दे पे बात करना चाहता हूँ। मुझे एक बंदे का फेसबुक पे मैसेज आया कि भाई कह रही यार ये जो जल्दबाजी में लोग गाड़ी चलाते हैं ना, उन्होंने जीना हराम कर रखा है पैदल चलने वाले को। और भाई बिल्कुल सही बात है, बेचारे को तो ठोक भी दिया। और ज़्यादातर पता है कौन होते हैं ये लोग? टीनेजर्स। और टीनेजर्स में ना हल्की सी भी पेशेंस नहीं होती और उनकी एक टेंडेंसी होती है जो मैंने खुद एक्सपीरियंस की है कि भाई जब मैं गाड़ी चलाता हूँ मेरी खुद की एक मेरी फीलिंग आती है, जो सामने बंदा मेरे चल रहा है ना उसको भैंचोद उड़ा देता हूँ, मैं ठोक देता हूँ साले को। मेरे को सही में ऐसी फीलिंग आती है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। और शायद आप लोगों को भी आती होगी भाई, मुझे नहीं पता। तो इसलिए कह रहा हूँ भाई, अगर तुम लोग अंडर एज ड्राइविंग कर भी रहे हो तो भाई आराम से चलाओ, कोई टेंशन नहीं है यार। भाई दूसरों की जिंदगी क्यों रिस्क पे डाल रहे हो उसके चक्कर में, है ना? तो बस यही कहना था मुझे। तो कैसे हैं आप लोग? आज मेरे पास इतनी कमाल चीज है ना, इतनी कमाल चीज है कि भाई आपका दिल ना उछल के आपके हाथ में आ जाएगा। इतनी तगड़ी चीज है भाई, बता रहा हूँ कसम से। तो इससे पहले हम शुरू करें भाई, सबसे पहले मैं जल्दी से धन्यवाद कह दूं क्विजार गेमिंग को, क्योंकि भाई गेम प्ले दिया है उसने मुझे, है ना? तो थैंक यू तो कहना ही पड़ेगा। उसके चैनल का लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में, जाके देखो उसे। ओके शुरू करते हैं तो बिना किसी बकचोदी के। ये आजकल के बच्चों को हो क्या रहा है? मतलब कैसे कैसे गाने सुनते हैं लोग। मतलब गाने सुनो भाई बढ़िया, लेकिन किस तरीके से सुन रहे हो तुम लोग गाने? मतलब कभी ऐसे सुनते हैं और अब ये नई चीज निकली है। मतलब हो क्या रहा है भाई? सही बता दो मुझे, तुम लोग करना क्या चाहते हो यार जिंदगी में? भाई तुम लोग क्या खास हो बहुत? मतलब अलग तरीके से गाने सुनने से तुम्हारी तीसरी आंख खुल जाएगी यार। क्या करते हैं आजकल के बच्चे? सही बात है यार, मैं भी ऐसी देखूंगा भाई। अगर कोई बच्चा अपने घर के बाहर होके ऐसे नाचता है ना यार, भाई कोई नहीं नाचता, चाहे वो बच्चा कितना हरामी हो और कितना बेशरम हो। कोई भी बच्चा अपने घर के बाहर खड़ा होके ऐसे नहीं नाचता बिना किसी वजह के। लेकिन यार ये तो एक स्किट है ना? तो स्किट में तो कुछ भी चलता है। बहन चो डायनासोर पैदा कर दो तुम लोग, चलता है यार, सब कुछ चलता है। नो क्या कर लेगा? जब इस बच्चे ने कहा ना नो क्या कर लेगा, मेरा पूरा शरीर कांप गया एकदम से। जैसे कुछ ज्यादा खट्टा खा लेते तब एकदम से हिल जाता ना पूरा शरीर, वैसा महसूस कर रहा हूं मैं बिल्कुल। मतलब यार क्या है तुम्हारा भाई मॉडर्न लैंग्वेज? इतने क्या मॉडर्न हो रहे हो भाई? नो क्या कर लेगा यार भाई। Look, I'm telling you nicely, okay? Turn that off. But it's a good song. Do you have any problem? The only problem with it is I find it discomforting and I don't like loud noises. लाउड नॉइजेस। बच्चे ने थोड़ा सा हक दिया पैंट में जब ये कहा। भाई साहब ऐसा लग रहा है जैसे चार आत्मा इसके शरीर में आ गई और कुश्ती खेल रही हैं। A few moments later. अगर तुम एक यूट्यूबर बनना चाहते हो ना यार, मेरी तुमसे एक गुजारिश है यार, कभी भी ये सस्ते वैनोस गेमिंग वाले टाइम कार्ड्स मत यूज करना यार, बहुत बुरे होते हैं ये। इस बच्चे ने पूरी अपनी गांड का जोर लगा के चिल्लाया और ये बच्चा बेहोश हो गया। मुझे बोलने की जरूरत है? आप बताओ, मुझे बोलने की जरूरत है? खुद अपने माथे पे अपना हाथ रख दो भाई, मेरा इसमें कोई काम नहीं है। Arey, he's playing all dirty, ghatiya songs. Like, what am I supposed to do? I scream. He's playing इसके माँ बाप बहुत चालाक है, सही बता रहा हूँ, बहुत चालाक है इसके माँ बाप। आपको ये लगता है इसके पास एक असली फोन है? अजी घंटा। इसके पास वो वाला फोन है जिसके अंदर कोई भी बटन दबाने पर ना चल छैया छैया बजता है। सेल्फी दिलवा लो इन लोगों को। बैकग्राउंड में लोग भाई फोटो खींचने और ये बच्चे को सामने खड़ा कर दिया मुस्कुराते हुए। क्या है यार भाई, ये ना इस वीडियो का ह्यूमर है, ये फनी बनने की कोशिश कर रहे हैं यार। हाउ फन। इतनी पैनी आवाज है ना इस बच्चे की, पूरा का पूरा खानदान उठा देगा ये बच्चा। अबे यार तू भाई उसे नींद से उठा रहा है या दुनिया से? अब इसके बाद सिर्फ बिहाइंड द सीन्स बचता है और वो बकचोदी आप लोगों को पता है मैं दिखाता नहीं और ना मेरे अंदर देखने की शक्ति है वो, इसलिए अब दूसरी टाइम फोड़ू चीज पे आते हैं भाई। इंडियन बांग्ला लेम सॉन्ग स्वीटी डोंट क्राई आई एम जस्ट कमिंग। शुरू करें भाई।
Don't cry, baby, don't cry. I'm just coming. तू ऐसे चल के आ रहा तभी तो वो रो रही है भाई। तुम खुद सोचो, तुम उदास बैठे हो है ना, और तुम फोन करते हो अपने दोस्त को, यार भाई आ जा यार, थोड़ा मूड ऑफ सा चल रहा है, ठीक है, और तुम्हारा दोस्त ऐसे चल के आ रहा होता है, भाई मैं तो जूता फेंक के मारूंगा उसके मुंह पे, भग जा। And I know you are missing me. अजी घंटा तेरी यादों में रो रही है भाई। इस लेटर में लिखा है तुझे एड्स है, याद नहीं आ रही है, तेरी गलती पे रो रही है अपनी। तुम ऐसी रोडीज वाली बकचोदी देते हो तभी तो तुम्हारे बड़े होके हाथ पैर कटे हुए होते हैं। लेकिन क्या हम रुकेंगे? बिल्कुल नहीं। अरे भाई चूतियापंती आसमानी लेवल पे, मतलब बहन चो चल क्या रहा है? तुम बता दो यार, चल क्या रहा है सही में? पहले दूर दिखाते हैं, फिर थोड़ी पास, फिर बहन चो कति बाढ़ दिया कैमरे के अंदर। यार कितनी बुरी हो सकती है यार एक वीडियो, कितनी बुरी। Don't cry, baby, don't cry. I'm just coming. ये तीन लोग ना अपनी पूरी जिंदगी मुठियां पेलते हुए रह जाएंगे, और अगर गलती से भी किसी लड़की ने इनका हाथ पकड़ लिया ना भाई, इतनी हवस भर रखी होगी इन लोगों के अंदर, वहीं के वहीं हार्ट अटैक आके खत्म जिंदगी। দূরে পাহাড়ে গায়ে ওই সোনালি ঝলমলে রোদ যেন তুমি। अरे यार शक्तिमान वाले इफेक्ट्स भाई खत्म कर रही है ये वीडियो, सही बता रहा हूँ, मेरा दिल अंदर से छोटा हो गया थोड़ा यार। भाई नहीं हो रही बस की मेरे। ওই চোখের জল আর ফেলো না না না, আমি আসছি আমি আসছি। ये भैंचोद पोकेमॉन बनने की कोशिश यार, नहीं होते पोकेमॉन असली, मान जाओ मान जाओ मान जाओ। अरे फोन उठाती लड़की को मिर्गी कैसे चढ़ गई यार? पापा सही कहते थे यार, ज्यादा फोन यूज करने से ना यार बीमार हो जाते हैं लोग। Just coming and I know you are missing me. And I know you are missing me. And I know. नहीं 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 नहीं, बिल्कुल भी नहीं भाई, बिल्कुल गलत यार। नहीं ऐसे हक करने कौन आता है? नहीं सही में बताओ, ऐसा पोज कौन बनाता है हक करते हुए? बिल्कुल सीधे रख दिए अपने हाथ यार। अगर आपका कोई दोस्त ऐसा है ना जो हक करता है भाई, बिल्कुल बिल्कुल दूर रहो उससे। और अगर ऐसे हक करने आ रहा है ना आपके पास, मना कर दो, बिल्कुल नहीं। ना कहना सीखो, मैं बता रहा हूँ, ना कहना सीखो, बहुत जरूरी है जिंदगी में। लर्न टू से नो। तो भाई आज का कोटा पूरा हो चुका है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक मारो भाई। एम करते हैं इस बार कितना, 260 लाइक्स। अब थोड़ा नीचे रखूंगा मैं, है ना, तो 260 लाइक्स, 260 लाइक्स जल्दी कर दो यार। तुम्हारे लिए तो बच्चों की बात है यार, मतलब ये बच्चा भी दे देगा 260 लाइक्स, तो कोई मुश्किल बात थोड़ी ना यार, ठीक है। और अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना सीखो भाई, सब्सक्राइब करना सीखो। लर्न टू सब्सक्राइब। वो लाल बक्सा देख रहा है आपको भाई, थोड़ा सा नीचे जाओ और देखो, राइट या फिर लेफ्ट में होगा, मुझे याद नहीं है। उस पर क्लिक करो, उस पर मुक्का मारो, उस पर थप्पड़ मारो, उस पे बैठ जाओ, उस पे लात मारो, उसके साथ कुश्ती खेलो, बस क्लिक करो। मुझे नहीं पता, ठीक है। गर्मी हो रही है, मेरे बस की नहीं हो रही और बोलना, मैं जा रहा हूँ, बाय। मोहित लगा दे यार जल्दी से कुछ अच्छा यार, एंटरटेनमेंट कर इनका भाई, एंड तक एंटरटेनमेंट होना चाहिए भाई, रुकना नहीं चाहिए बिल्कुल भी। ऐसे पता नहीं कौन कहता, लेकिन भाई तू कर।